अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अब हमने आज ये मीटर का लोड चेक करना है कि जो लोड है ना वो बैलेंस करना है, क्योंकि इनका बिल पे बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ रहा था। तो अभी हमने सबसे पहले ये देखें 19-20 एम्पेयर लोड आ रहा है, 21 एम्पेयर, यानी कि अंदर एसी ऑन किए हैं तो ये लोड बढ़ रहा है। अभी हमारे अंदर एसी प्रॉपर ऑन नहीं हुआ, ये कम से कम 25 तक जाएगा ये वाला, लेकिन ऑन स्पॉट पे भी तकरीबन 23 एम्पेयर ये शॉक ले रहा है। ठीक है जी। और अगले फेज़ पे चेक करें तो यहाँ पे हमारा 15 एम्पेयर है, ये स्केल 15 एम्पेयर पे रुका हुआ है। और उससे अगले फेज़ पे जाएं तो 8 एम्पेयर। ये हमने बैलेंस करना है ताकि हमारा मसला मसाइल ना आए, जिसकी वजह से बिल पे बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है। ये 22-23 पे आकर रुक गया, हमने इस लोड को जो है ना वो कम करना है। और यहाँ पे आप देखें हमारे पास तार ना होने की वजह से हमने ये अलग अलग कलर नहीं इस्तेमाल किए, फ़िलहाल रेड और ब्लैक में ही इस्तेमाल कराएं, लेकिन यहाँ पे रेड, ब्लू और येलो फेज़ इस्तेमाल होते हैं। तार ना होने की वजह से हमने ये इस्तेमाल किया है। नाज़रीन, ये हमारा जो सिर्फ अभी सेपरेट चला रहे हैं एसी, ताकि घर वाले गर्मी में ना बैठें। नाज़रीन, ये न्यूट्रल मैं सेपरेट कर रहा हूँ। सबसे पहले हम फेस सेग्रीगेशन करेंगे, उसके बाद हम न्यूट्रल को प्रॉपर तरीके से लगाएंगे। इससे जो तार में बेंड पड़े हुए हैं या आगे पीछे होती है ना तार, इससे ज़रा तार स्मूथ हो जाती है। नाज़रीन, अच्छे तरीके से फरियाद निकालने में ताकि गंद ना रहा है।
ये हमारे पास फ़िलहाल कमरों के अंदर जो जा रही थी मेन केबल, वो हमारे पास ब्लैक होनी चाहिए थी लेकिन ब्लू थी। हमने इसके ऊपर ब्लैक टेप करके तो प्रॉपर सेग्रीगेशन करके हम बस बार, न्यूट्रल बस बार के अंदर लेके आ रहे हैं। नाज़रीन, हमारी यूपीएस की वायरिंग इस वक्त ये कंप्लीट हो चुकी है। यहाँ तक हमारी ये यूपीएस की वायरिंग है। आगे हम भाग के यहाँ पे एक फेज़ देंगे, एक फेज़ यूपीएस को दे देंगे और एक फेज़ हमारा एसीओ को आ जाएगा।